बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं जी। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 2 दिसंबर 2024 और दिन जो है वो आज मंडे का है, हफ्ते का पहला दिन। तो माशाल्लाह जी, अज़ीज़ कैटल फार्म से आप देख रहे हैं सुबह का टाइम की माशाल्लाह वीडियो बना रहे हैं। जानवर जो हैं वो रात हमने शेड के नीचे भी शिफ्ट किए थे, क्योंकि अब रात को ठंड इतनी ज़्यादा तो नहीं होती, लेकिन फिर भी दिसंबर है, अगर ना भी करें तो कोई इतना इशू नहीं है। लेकिन फिर भी एहतियातन हम टाइम से जो है जानवर को जो है वो शिफ्ट करना शुरू कर दिया है शेड के नीचे। रात जो है वो जानवर हमारे ये इधर होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बड़े कंफर्टेबल बैठे हुए थे रात सारी। मैं ही था फार्म पे, विज़िट करता रहूँ, चेक करता रहूँ जानवरों को। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुबह फिर इनको निकाला है, तकरीबन 6 बजे निकालना शुरू किया है। निकाला और फीड जो है वो हमने रात ही डाली थी जानवरों की। तो जो जानवर जो हैं वो अभी माशाल्लाह फीड खाने में लगे हुए हैं। ये जी साजिद शेख साहब का माशाल्लाह पटेला, ये कामरान साहब का माशाल्लाह, और ये भी कामरान साहब का आ गया माशाल्लाह चुलस्तानी। तो ये कामरान साहब के माशाल्लाह हमारे पास 4 जानवर हैं, अल्लाह के करम फजल से चारों के चारों तंदुरुस्त और फिटफाट हैं। ये मोहम्मद इंसाफ साहब फ्रॉम कराची, ये हुज़ैफ़ा साहब का आ गया साथ, ये भी माशाल्लाह आउट क्लास। ये अशरफ साहब के आ गए ब्राह्मण माशाल्लाह दोनों, और ये अज़ीज़ कैटल फार्म का आ गया ये माशाल्लाह जी। ये अंसारी साहब का आ गया, और ये जो है ये आ गया फॉर सेल के लिए। तो ये जी फैसल साहब यूके से, ये माशाल्लाह उनका आ गया पटेला। और ये वकास साहब की 2025 की कुर्बानी के लिए 26 की कुर्बानी के लिए। और ये जो है वकास साहब की माशाल्लाह आ गई 2025 की कुर्बानी के लिए। और ये मनीर साहब का, ये भी 2026 की कुर्बानी के लिए माशाल्लाह। ये आ गया जी सियालकोट से, हमारे दोस्त हैं जी भाई अली साहब, ये माशाल्लाह उनका गहना। ओए बाहर आजा, शाहिद साहब फुटवेयर वाले, ये जी माशाल्लाह उनका आ गया, बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह जी, एचडी कलर में, बड़ी टांगें मोटी माशाल्लाह, कैपेसिटी भी बड़ी है, जिल्द भी माशाल्लाह बड़ी ढीली है इसकी। ये शेखुपुरा से जी उस्मान साहब की जोड़ी 2026 की कुर्बानी के लिए, बड़ी हाइट निकाल रही है माशाल्लाह। ये अज़ीज़ कैटल फार्म की, और ये अलादीता साहब फ्रॉम दुबई से, ये जी माशाल्लाह। और ये आ गई जी अशरफ साहब की पटेली बछड़ी माशाल्लाह। और ये आ गया अबू बकर साहब कराची से, ये कामरान साहब का आ गया कराची से, ये माशाल्लाह। और ये भी आ गया अदनान साहब का, ये अंसारी साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये आ गया जी आसफ़ जट साहब फ्रॉम कराची लाहौर, ये मदान से अख्तर साहब का आ गया, बड़ा माशाल्लाह बैल तैयार हो रहा है ये भी। ये माशाल्लाह जी अब्दुर्रहीम साहब की। और ये आ गया वकास साहब का, ये सुलेमान साहब का आ गया टैग नंबर 86।
और ये आ गया जी ख्वाजा मुबीन साहब का माशाल्लाह ब्लैक, ये ब्लैक ब्यूटी आ गई जी। और ये अदनान साहब की ब्लैक ब्यूटी। तो बड़ा चेंज आया माशाल्लाह इस बछड़े में भी। और ये आ गया हुज़ैफ़ा साहब का, ये माशाल्लाह जी। ये साई शेख साहब का। और ये आ गया जी हुसैन साहब का। और ये आ गया जी आपी आयशा सदीक साहबा फ्राम कराची से। ये ख्वाजा मुबीन साहब का। और साथ आ गया अख्तर साहब का मर्दान से। ये नवीद साहब लाहौर से। ये माशाल्लाह उनका आ गया जंबो। और ये आ गया जी फैसल साहब कराची से। ये भी फैसल साहब का आ गया कराची से। ये माशाल्लाह जी ये भी फैसल साहब का। 3 बछड़े ये आ गए फैसल साहब के। ये आ गया अख्तर साहब का, और सॉरी आबद साहब का। और ये आ गया जी फैसल साहब का चौथा बछड़ा। और ये आ गया कलीम साहब का कराची से। माशाल्लाह। और ये है जी चौधरी रहमत अली साहब फ्राम लाहौर से कुर्बानी 2026 के लिए। और ये 2025 के लिए चौधरी रहमत अली साहब फ्राम लाहौर से। ये दानियाल साहब का मुल्तान से माशाल्लाह। और ये है जी महमूद साहब का। और ये आ गया जलाल साहब का 140 नंबर टैग। ये हबीबुर रहमान साहब का कराची से। ये अदनान साहब जर्मनी, ये माशाल्लाह उनका आ गया। ये आ गया जी वकास साहब का नुकरा। और ये आ गया जी मोहसिन साहब का ब्राह्मण साहिवाल में। राना खावर साहब का कराची से माशाल्लाह आउट क्लास। और ये आ गया जी टैग नंबर 9 शाहिद साहब का। और ये आ गया जी मलक शबीर साहब का। ये माशाल्लाह जी लगा हुआ खाने में। और ये एहसन साहब का। ये जी माशाल्लाह ये सब्ज़ चारे के ऊपर। और कलीम साहब के ये चेक करें माशाल्लाह। ये भी माशाल्लाह कलीम साहब के। ये बछड़ा जो है ये रिकवर हुआ है माशाल्लाह, चेक करें। ये फिट है माशाल्लाह, अब 100% जगाली कर रहा है, खा पी रहा है। हर तरफ को ये मूवमेंट करती है इसका मुंह ऊपर नीचे दाएं बाएं। ये साइज साहब की माशाल्लाह कराची से। ये नुमान साहब की गाय। ये भी माशाल्लाह डिलीवर करेगी बेबी, अभी टाइम ले रही है। ये अजीज़ कैटल फार्म के आ गए। ये आ गया खाला साहब का पटेला। ये साइज साहब का आ गया माशाल्लाह गाय के साथ जो आया था। ये आबद साहब की आ गई। और ये अजीज़ कैटल फार्म की ये शाहिद साहब की गाय माशाल्लाह जी। शाहिद साहब चेक करें माशाल्लाह आउट क्लास किस्म की माशाल्लाह आपकी गाय है। और बच्चा भी माशाल्लाह तंदुरुस्त और फिट फाट है साथ। ये नईम साहब से सांगड़ से। ये अजीज़ कैटल फार्म की ये अशरफ साहब की आगे जोड़ी। ये जी माशाल्लाह ये भी अशरफ साहब के माशाल्लाह तीनों जानवर खड़े हैं फ्रंट पे। ये नईम साहब से सांगड़ से उनके आगे माशाल्लाह बछड़े। ये नुमान साहब की गाय का माशाल्लाह जी। और साथ ये आगे शाहिद साहब की बछड़ी।
ये माशाल्लाह दोनों फ़ीमेल हैं। दोनों बच्चे तकरीबन सेम उम्र है, एक दिन का फ़र्क है। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ये गॉड फार्मिंग में माशाल्लाह फिट फाट जा रही है, तंदुरुस्त है। अल्लाह पाक सेहत और सलामती रखे, बरकतें दे ये गॉड फार्मिंग में भी। और जो बछड़े हमारे पास हैं उनमें भी अल्लाह ताला खैर सलामती रखे और नज़र बद से बचाए जी। छोटी सी वीडियो मेरी, इसको लाइक करें, शेयर करें, दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह मिलें एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।